जय जगन्नाथ बंगोपसागर माड़ी आसुवा पुणी एक अदिनिया साइक्लोन बा अदिनिया बात्या को लेकिन बर्तमान जहाँ किसी बड़ अपडेट आसूची विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल मान सहित आम आईएमडी बा भारतीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ कि दक्षिण अंडमान सागर सृष्टि होता लघुचापटी अधिक घनीभूत होता प्रथम एक वेलमार्क लो प्रेसर बा सुदृश लघुचाप बर्तमान ताहा एक डिप्रेशन बा अधिक घनीभूत होगी एक अवपातर रूप नहीं सारी आसंता काली एई समय मध्यरे तामाने आसंता 24 घंटा मध्यरे ताहा आहुरी अधिक घनीभूत होइकी एक डीप डिप्रेशन बा गभीर अवपात बा बात्यार पूर्वावस्था को आसी जिवो परवर्ती 12 घंटा मध्यरे ताहा अधिक घनीभूत होइकी तामाने पहर दिन एई समय बेलकू ताहा एक साइक्लोनिक स्टॉर्म बा समुद्रिक झड़ बा एक बात्यार रूप मध्य नै सारिथिबो जहाँकि वर्तमान उत्तर उत्तर पश्चिम दिग दे गति करुछि आ वर्तमान आकलन अनुसार ताहा उत्तर आंध्र प्रदेश दक्षिण ओडिशा उपकूल पाखापाखि अतिक्रम करिपारे आ सबुठ बड़ कथा कि एहार गतिपथ वर्तमान धार्य होना यह कौन दिग को भी मध्य जाइपारे वर्तमान भास्ट प्रेडिक्शन देखा गले संपूर्ण तमिलनाडु पाखर नहीं कि म्यांमार पर्यंत यार विपद रोचे जदि अधिक रिकर्व करे ताहले ओडिशा उपकूल पाखापाखि देकी ताहा पश्चिमबंग बांग्लादेश म्यांमार आड़ को जाइपारे जदि कम रिकर्व करे ताहले आम ओडिशा पर विपद सृष्टि हो पारे जदि सीधा सड़क जाए ताहले ताहा तमिलनाडु उत्तर आंध्र प्रदेश दक्षिण ओडिशा उपकूल पाखापाखि स्थल भाग अतिक्रम करें आ सबुठ बड़ कथा कि आम ओडिशा रे आसंता 48 घंटा मध्य वर्षा पवन आरंभ हो विभिन्न जिला मानक तुहाको तुहा वर्षा लागिक रहिबो बात्या आम ओडिशा रे माड़ हो कि न हो आम ओडिशा रे किंतु वर्षा पड़िबो ठीक अछि आउ ए वर्षा बड़ विपद आनीपे कौन विपद ना जेहेतु वर्तमान धान अमलर समय वर्तमान धान कटाकटी चली घर को आनिबा समय शीतदिनिया पनीपरिया अमल समय बहु किछि फल फसल अमल समय बहु मात्रा फल फसल नष्ट होबार संभावना रही कारण गत किछि दिन तले जो साइक्लोन मोन्था बा बात्या मोन्था स्थल भाग अतिक्रम कला जाइकी कौठी ना आपणकर मछलीपट्टनम पाखापाखि सेतेबेले कौन है ना आम ओडिशा रे विभिन्न जिला मानक तुहाको तुहा वर्षा लागिक रहिला जो कि विभिन्न एरिया मानक जो धान हो सारी सेठी धान गजा पलटि गला ठीक अच्छे आउ एबे पुणी जदि वर्षा पड़ा ताहले वर्षकर परिश्रम वृथा जीव अमल होगा फसल संपूर्ण मात्रा रे नष्ट होइपारे आ सबुठ बड़ कथा कि वर्षा सहित पवन बेग बढ़ आम ओडिशा रे उपकूल ओडिशा उत्तर ओडिशा दक्षिण ओडिशा एवं आभ्यंतरीण ओडिशार अधिकांश जिला मानक भल वर्षा पड़ार यथेष अधिक मात्रा संभावना रही पाखापाखि 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा होइपारे आउ जानिकी रखंतु कि वर्तमान बात्यार गतिपथ कौन रम ओडिशा पर विपद केते मात्रा रही देखंतु आपणकर मालका स्टेट बा निकटस्थ दक्षिण अंडमान सागर पाखापाखि एक जो घूर्णिबल सृष्टि होता है लघुचाप रूप नहीं लघुचाप रूप ना सुदृश लघुचाप पर वर्तमान अवपातर रूप नहीं आग को डीप डिप्रेशन बा गभीर अवपात रूप नब गत काली भिडियो आपण कही कि बात्या हेबा पर्यंत आम ओडिशा रे मध्य पाग मुख्यतः सुखिला रहिबो खराटिए देखाबो ओडिशा कौन जो जगह लैंडफॉल करिबो सेठी भी वर्तमान बात्या हैला परे भी सेठी पाग खरा देखैबो आउ पाग सुखिला रहिबो काहेकि ना समुद्र मध्य रे एहा उपकूल पाखरु बहु किलोमीटर दूर रे एहा बात्यार परिणत हबो आउ एइथि पई एहा को बड़ बात्या बोली कहा जाउची जेते बेले उपकूल पहुँचीबो सेते बेले को कोन हबो ना आहुरी अधिक घनीभूत होइकी 2-3 स्टेज ऊपर को मध्य पळै जिवो 2-3 स्टेज ऊपर को माने कोन ना बात्यार कन्वर्ट हैला परे ताहा 27 तारिख बेलकू एक सिवियर साइक्लोन बा एक भीषण बात्यार रूप नहीं सारी आहुरी अधिक घनीभूत होइकी एक वेरी सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बा अति भीषण बात्या रूप नब आ जदि आउ टिके अधिक समय जदि बितेब समुद्र मध्य कारण कह जाउछि कि बात्या सृष्टि हैला परे तार लाइफ साइकल आहुरी 3-4 दिन पर्यंत रहउछि तामे 3-4 दिन जदि आहुरी से समुद्र मध्य सी सरफेस रे ट्रैवल करिवो ताहले आहुरी गोटे स्टेज ऊपर को जाइकी एक एक्सट्रीमली सिवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म बा अत्यंत भीषण बात्या रूप नहीं पारे जहाँकि फनी आउ अम्फान जमीती जी बड़ बात्या थिला छाती की बड़ बात्या रूप नहीं पारे ठीक अच्छी अच्छा रूपरेख गतिपथ तार कौन वर्तमान सुधा गतिपथ तार किसी भी प्रेडिक्शन करा जाई नहीं तार ऑफिशियल प्रेडिक्शन आसी नहीं किंतु आकलन आसी सारी ECMWF यूरोपियन पाणीपाग विज्ञान केन्द्र हो किंबा आपणकर GFS मॉडल ग्लोबल फोरकास्ट सिस्टम अमेरिका पाणीपाग विज्ञान केन्द्र हो विंटर दुईटी जाक मॉडल होंतु किंबा आपणकर एक्यूवेदर हो भारतीय घरोई पाणीपाग विज्ञान केन्द्र स्काईमेट हो जॉइंट टाइफून वार्निंग सेंटर नाटर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र हो एमाने सबू आकलन करुछंती कौन ना एई जो सिस्टम टी
अधिक घनीभूत होगी एक सीवियर किंवा भेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म आकार रे ता तमिलनाडु पाखरु नै कि म्यांमार पर्यंत विपद सृष्टि करि पारे। आउ वर्तमान जहाँ किसी से आकलन करुछंती कि जदि सीधा सड़क गला ताहाले उत्तर तमिलनाडु दक्षिण आंध्र प्रदेश पाखापाखि ताहा स्थलभाग अतिक्रम करें। जदि टिके रिकर्व कला ताहाले उत्तर आंध्र प्रदेश पाखरु नै कि दक्षिण ओडिशा उपकूल पाखापाखि ताहा लैंडफॉल करें। जदि आउ टिके अधिक रिकर्व कला ताहाले ताहा पश्चिम बंग बांग्लादेश म्यांमार आड़ को मध्य जाई पारे। तामाने मझामझी जगह ओडिशा रहउची। ओडिशा उपरे मध्य संपूर्ण मात्रा रे वर्तमान विपद टळी नाही। वर्तमान हालांकि ओडिशा उपरे विपद किछि देखा जाउ नाही, किंतु डीप डिप्रेशन बा गभीर अवपात रूप नेला परे ताहार गतिपथ आहुरी क्लियर हो जिवो कि ताहा केते रिकर्व करूची। जमिति आपण माने देखिबा पई पाइथिले कि जो साइक्लोन मंथाई गत किछि दिन तले मात्र अतिक्रम कला। जो जगह रे कुहा जाइथिला लैंडफॉल करिवो बोली से जगह रे लैंडफॉल कला नाही। लैंडफॉल करबा समय मध्य से जगह ना वर्षा थिला ना पवन थिला। सबु जगह वेदर फोरकास्ट मॉडल माने खोजिबा आरंभ कले से बात्या गला कोठी की देखिला बेलको जहाँ से बात्या जाकि 100 किलोमीटर दूर रे जाकि लैंडफॉल करिछि। ठीक अछि, तो बात्यार गतिपथ आमे तो प्रेडिक्शन करि परिबा, किंतु रूपरेखा कोन रहिबो केते रिकर्व करिवो ता इंटेंसिटी केते रहिबो ता सृष्टि हैला पर तार मध्य क्लारिटी आसीबो। आम एबेठु कहिबा संपूर्ण भूल हो जिवो कि ओडिशा उपरे विपद नाही। ओडिशा परे वर्तमान सहित विपद नाही, किंतु आगको हुए तो ओडिशा परे मध्य विपद सृष्टि हो पारे। आउ सबुठु बड़ कथा कि बात्या आम ओडिशा रे लैंडफॉल करू कि न करू वर्षा किंतु पड़िबो। वर्षा सहित पवन वेग मध्य बढ़िबो। देखंतु आज ठार बंगोपसागर रे सी सरफेस रे 60 रु 70 किलोमीटर वेग रे पवन बहिबो। आसंता काली पूर्वाह्न ठारू 70 रु 80 किंबा 90 किलोमीटर वेग रे गस्टिंग विंड बा झटका पवन बेग रहिबो। आउ 26-27 पाखरु आपणकर कौन हो ना पवन बेग 100 किलोमीटर ऊर्ध्व मध्य रहिबो। सी सरफेस रे आपणकर गस्टिंग विंड बा झटका पवन बेग 100 किलोमीटर ऊर्ध्व मध्य रहि पारे। ठीक अछि, उपकूल एरिया मानकरे पवन बेग मध्य बढ़िबो। आम ओडिसा रे मध्य बढ़िबो। को जिल्ला मानकरे वर्षार परिमाण अधिक मात्रा रहिबो। आम ओडिसा रे को जिल्ला मानकरे वर्षा संभावना अधिक मात्रा रहिछि। आपणकर कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, रायगड़ा, कंधमाल, कलाहांडी ता सहित एपटे आपणकर गजपति, गंजाम, पुरी, नयागढ़, खोर्धा, जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, भद्रक, बालेश्वर, केन्दुझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, एपटे आपणकर अनुगुल, ढेंकानाल, उपकूल ओडिशा, दक्षिण ओडिशा, आभ्यंतर ओडिशा रे अधिक मात्रा वर्षा पड़िबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। तो आपण मैंने कौन करेंगे, अमल हो सारी फसल जदि काटिकी बिल पकईथे तुरंत घर को आने व्यवस्था करूँ। घर को आनिकी बाड़ी की बिल पकईदेवेनि, ताकू आनिकी संपूर्ण घोड़े रखु, बस्तार बांधिकी रखु, फुली प्रोटेक्शन दिंतु, नहेले संपूर्ण मात्रा फसल नष्ट होबार संभावना रही। ता सहित जदि आपणकर फाइनाल प्रोडक्ट बाहर समय हो सारी काटी आणतु, नहेले ताहा मध्य नष्ट हो पारे। आउ जदि आणिकी खଳାରେ पकईछंती, घर बाड़ी पकईछंती, ताकू मध्य घरे नहीं कि सुरक्षित स्थान रे रखंतु, घोड़ेकी रखंतु, नहेले सबु जाक अमल होइतिबा फसल नष्ट हो पारे। मु केवल धान फसल कथा कहूनी, धान पाखरु नहीं कि आपणकर पनीपरिबा फल फसल जहाँ भी चाष करछंती ताकू सुरक्षा दियंतु, नहेले वर्षा हब निश्चित जानिकी रखितांतु, ताहा बहु मात्रा रे नष्ट हो पारे। से आपण मैंने निहाती अलर्ट रुहतु, निहाती सतर्क सचेतन रुहतु। आपण मानकर मतामत कौन, द्वंद्व कौन, प्रश्न कौन, निहाती कमेंट माध्यम लिखतु। वीडियो भल लगे बहु मात्रा समस्त पाखक शेयर करंतु। आसुतबा ए बड़ बात्या बड़ वर्षा समस्त को निश्चित सचेतन करंतु, कारण आपण मानकर आम मानकर गोटे वीडियो शेयर निश्चित कौन कौन कृषक भाईर फसल को सुरक्षा देवार सहायक करें, निश्चित क्या ना क्या सचेतन करे। बहु भाया वीडियो मैंने भाइराल कर गोटे भल वीडियो समस्त काम आसला भाई वीडियो से बहु मात्रा वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक शेयर करने सहित छोटिया लाइक वीडियो को देवाई भूलि। जय जगन्नाथ, वंदे मातरम।